जी अस्सलाम वालेकुम। तो क्या हाल चाल है। अच्छा जी, इस तरह के रात 2:45 बजे का टाइम है, तो हम जा रहे हैं एक फैक्ट्री उसका विज़िट करने, और आपको भी उसका विज़िट कराते हैं। ये टाइम देखें जी, रात 2:45 बजे का, और रास्ते में एक ये फ्रूट मंडी आई है, उसके पास से गुजर रहे हैं। और बंदा ना परिंदा है, ना बंदा ना बंदे की ज़ात है, तो जा रहे हैं, जाके आपको भी विज़िट करवाते हैं और ख़ुद भी देखते हैं और सारा आपको डिटेल भी बताते हैं। बेसिकली फैक्ट्री है एम्ब्रॉयडरी की, लेडीज़ कपड़े की फैक्ट्री है। जाके आपको उसका सारा बताते हैं, ज़ीरो से लेके मतलब एंड प्रोसेस तक आपको सारा बताते हैं उसका। चलें आपको फैक्ट्री जाके मिलते हैं। आप ये जी हम आ गए हैं, फैक्ट्री पहुंच गए हैं, अंदर जाते हैं और आपको भी दिखाते हैं और ख़ुद भी देखते हैं। ये जी फैक्ट्री, ये आप सन्नाटा चेक करें इधर, ये जी फैक्ट्री, जा रहे हैं हम अंदर। टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया तो लॉक लगाया हुआ है उन्होंने अंदर से। ये जी हम अंदर एंटर हो गए हैं। अंदर शोर काफ़ी होगा, उसको बर्दाश्त कीजिएगा। ये जी शोर चेक करें आप। अच्छा जी, ये सबसे पहले इधर थ्रेड रूम है, इनको जो धागा भी बोलते हैं। ये चेक करें, ये मुख्तलिफ कलर्स के धागे हैं वो जो। अच्छा बेसिकली मैंने आपको बताया था कि एम्ब्रॉयडरी मशीनें हैं, और ये टोटल 7 मशीनें हैं जो इधर चल रही हैं। ये चेक करें। अच्छा जी, इधर टोटल 7 मशीनें लगी हुई हैं। ये पहली है, मैं आपको किसी मशीन पे जाकर दिखाता हूँ जो वर्क हो रहा है। ये देखें जी, ये इन पे ना बेसिकली लेडीज़ दुपट्टा वो चल रहा है। ये मल्टी हेड मशीन है एम्ब्रॉयडरी की। ये कंप्यूटर है जिधर से ऑपरेट होती हैं सारी मशीनें। ये चेक करें, ये इधर दुपट्टा चल रहा है। मैं आपको दूसरी मशीनों पे भी जाकर दिखाता हूँ, उस पर शर्ट भी चल रही होगी। ये देखें, ये है लेडीज शर्ट। ये टोटल चेक करें, ये इसका की 7 मशीनें, हर मशीन पे डिफरेंट काम हो रहा है। ये देखें, जैसे ये सारा डिज़ाइन है, ये चल रहा है इस मशीन पे, ये वाला। तो ये भी स्टार्ट है, चेक करें। ये देखिए, ये ऑलमोस्ट बस रेडी होने वाला है, फिनिशिंग प्रोसेस में है। ये है जी इसका डिज़ाइन। एक ये है जी, ये देखिए, पता नहीं अब शोर में मेरी वाइफ रिकॉर्ड हो रही है कि नहीं हो रही। अच्छा जी, मशीन पे जब कोई एरर आता है ना, तो ये इसका कंप्यूटर उस एरर को साइन करता है। ये अब एरर आया हुआ है, ये 8 नंबर हेड है, उसमें कोई एरर आया है, उसका धागा टूट गया है, तो ये मशीन को एरर बता रही है। ये देखें, वो भाई ने वो ठीक किया तो ये मशीन अब चल पड़ी है। अच्छा जी, एक ये मशीन है, इसका भी मैं डिज़ाइन दिखाता हूँ आपको जाके। ये चेक करें, इस पे ये वाला डिज़ाइन चल रहा है, और ये मशीन। अच्छा जी, वो मशीनों से माल उतर के उसके बाद इधर आता है, इधर आके माल चेकिंग होती है, ठीक है। और जो वो प्रिंट या कोई धागा मिस होता है, तो इन मशीनों के ज़रिए मैनुअली लोग बैठे होते हैं सुबह टाइम, वो उनको फिल करते हैं या उनको वो एरर को ख़त्म करते हैं, कह लेंगे। ये
इस टेबल पे रख के वो चेक करते हैं, मतलब एक एक धागे को। उसके बाद इस शक्ल में वो बांध के स्टोर रूम में चला जाता है। ठीक है। अच्छा जी, अब हम जा रहे हैं स्टोर में। अच्छा जी, ये स्टोर में एंटर हो गए हैं। इधर पड़ी हुई है बेस उसे कहते हैं, वो जिस पे आपने वो देखा नहीं था अंदर एम्ब्रॉयडरी हो रही है जिसके ऊपर, ये वो बेस है। इनमें से कुछ शर्टें होंगी, कुछ दुपट्टे होंगे, कुछ शलवारें होंगी। एक आधा मैं थान दिखा देता हूँ, उसके ऊपर लिखा भी होगा कि वो शलवारों की बेस है। ये चेक करें, लिखा हुआ है शलवार इस पर। अच्छा ये स्टोर है। अच्छा, इधर कटिंग होती है, इधर शलवारों की, ये जैसे ये कटिंग हुई है, ये देखिए, ये एक शलवार है सिंगल। ठीक है, इधर वो कटिंग होती है। अच्छा जी, इसके बाद माल जाता है प्रेस कैलेंडर पे। प्रेस कैलेंडर उसे कहते हैं जिधर कपड़ा प्रेस होता है। मतलब इधर आपको सर्वट कितने डले हुए नज़र आएंगे, मैं दिखाता हूँ। अपने पिछले क्लिप में मैंने आपको दिखाया था कि वो जब गठलियाँ बनी हुई थी, ये लाइक ये देखें, ये बनी हुई है गठलियाँ, इनमें ना सर्वट आ जाते हैं, फिर ये जाते हैं कैलेंडर पे जाके फिर प्रेस हो के आते हैं। प्रेस हो के जब आते हैं तो वो भी फिनिशिंग आपको दिखाते हैं। अच्छा जी, ये बड़ी है नेट, जिस पे लेडीज़ मोटिफ वगैरह बनते हैं, पैच बनते हैं, लेस बनते हैं, इस कपड़े पे वो बनती है, इस नेट पे बनती है। और ये नेट भी उसी मशीनों पे चलती है जो आपको मैंने पहले दिखाई थी। अच्छा जी, ये इधर फाइनल टचिंग हो रही है, ये देखें कटिंग हो रही है, दुपट्टे कटिंग हो रहे हैं, ये पैकिंग हो रही है इसकी, मैं आपको सारा दिखाता हूँ। अच्छा जी, ये लाइव आपको दिखा रहे हैं, ये कटिंग हो रही है दुपट्टों की। ये भाई तय लगा रहे हैं। ये वो नेट जो मैं आपको दिखा रहा था, पैच और मोटिव बनते हैं, ये चेक करें। ठीक है, ये अब ये कटिंग होके मार रखा हुआ है इन्होंने सारा टोटल। ये देखिए, तो ये विंटर सीज़न चल रहा है तो ज़्यादा मोस्टली इधर स्टॉक जो है विंटर का ही पड़ा हुआ है। ये देखिए माशाल्लाह कितना स्टॉक पड़ा हुआ है। ये अभी किसी की मतलब दुपट्टे हैं, किसी की शलवारें हैं, कोई शर्टें हैं, इस तरह करके ना मुख्तलिफ सीन है। और ये लोड बिल्कुल तैयार पड़ी हुई है, ये चेक करें, ये लोड रेडी है। अब इसको सिर्फ पैक करना है और बैग वगैरह लगाने हैं, तस्वीरें लगानी हैं। ये मैं वो भी दिखाता हूँ आपको। ये जी फाइनल इसकी पैकिंग, ये चेक करें, ये फाइनल अब रेडी है। अच्छा जी, अब हम वापस जा रहे हैं तो हमारी बस हो गई हुई है, तो टाइम देख लें। जब व्लॉग शुरू किया था तब भी आपको टाइम दिखाया था, अब भी टाइम देख लें। बस हो गई, अब मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अच्छा जी, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, अगर अच्छी लगी हो तो दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।